फ्रेंड्स इसको हो गया नहीं नहीं हुआ मेरे पर। मेरे आँख से आंसू तो जरूर आ गया। मैं क्या कर रही, यहाँ से आँख तक लेकर जाएगी, आँख से बाहर निकलेगा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज का वीडियो जो है सो खासकर मेरे उन सब्सक्राइबर्स के लिए है जो बहुत दिनों से बहुत डिमांड कर रहे थे इस ब्लॉग का। तो इस ब्लॉग का नाम है स्नीजिंग नाइस ब्लोइंग चैलेंज। तो मैं और मेरी ये छोटी बेटी हम दोनों मिलके ये चैलेंज करने वाले हैं। तो देखते हैं कि किसका चैलेंज कौन सबसे ज़्यादा अच्छा करके दिखाता है। तो ये सब क्या देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं अंधा हूँ। तो आर यू रेडी? यस। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम एक पेज लेंगे। तो उस पेज को साइड से कटिंग करेंगे, साइड से कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स एक सेकेंड, हाँ ये कर लो पहले। तो फ्रेंड्स इसको मैंने ऐसे कर लिया है फोल्ड, साइड का पेज, और इसको मैं कट कर दूँगी। वैसे सीजर की कोई ज़रूरत नहीं, मैं ऐसे ही हाथ से कर सकती हूँ। तो ये ऐसे, और उसके बाद तो स्टार्ट होता है इसको फोल्ड करना साइड से। इतना पतला उसको बनाएंगे। तो ये देखिए मोड़ना चालू हो गया, ये देखिए ऐसे। उसके बाद फिर इसको लगाओ। ऐसे देखिए फ्रेंड्स, मेरे घर में बच्चे हैं, घर भी एक ही दो है। जिस घर में मैं रहती हूँ मैं उस घर में मेरे इन लॉज रहते हैं। तो मेरे बच्चे लोग कहाँ जाएंगे, यहीं पे रहेंगे। तो शोर शराबा आता रहेगा मेरे ब्लॉग में। तो इसके लिए कोई प्लीज़ मत ये बोलिएगा कि पीछे से बहुत शोर आ रहा है। पीछे से बहुत नॉइज़ आ रहा है। तो ये मैंने बना लिया है, एक देखिए पतली सी। हाँ, अब स्टार्ट करते हैं। तो चलिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए पतली सी नोकी वाली बन गई है। अब इसको हम ये साइड से, ये जो निप जैसे लग रहा है ना, इसको हम ट्राई करेंगे। सबसे पहले कौन स्टार्ट करेगा बताओ, मैं या तुम? आपका देख के मैं करूँगी। फ्रेंड्स टावल लेके बैठे हुए हैं, संजोग से चीखते चीखते कुछ और भी हो सकता है। तो इसलिए ये देखिए पतला सा निप है। और इसको देखिए स्टार्ट। सॉरी फ्रेंड्स। अब सब बोलेंगे हाँ खास के रखिए ये मैडम। नो नो नो, कुछ करके रखिए इसके अंदर। हो गया काम तो तुमसे ना हो पाएगा। काम तमाम। हमको कुछ और बना के दो, हम आपका नाक बनाएंगे। अपना तू साला भोला दिखता है लेकिन है एकदम होशियार हो। लुच्चा। लो, मेरा क्यों लेगी? हम भी चाहते हैं कि मेरा वाला मैं ही यूज़ करूँ, मेरा वाला तुम मत यूज़ करो। तो फिर से तुमको फाड़ के दे क्या? चलो भाई इसको ये भी बना देते हैं। तो मम्मी ने मेरा कैसा काटा। इसके लिए छोटा सा बना देते हैं। मैं बड़ी हूँ ना, मेरे को बड़ा चाहिए, छोटी
नहीं मानता। है इसका छोटा वाला चाहिए। रुकिए एक सेकेंड, हो गया तुम्हारा भी रेडी। देखो तुम्हारा भी तो बड़ा बन गया ना, कहने के लिए छोटा है बड़ा है। चलो चलो इसको पकड़ो, देखिए हल्के हल्के से, पहले हंस ले। हाँ ये कर लो पहले। अरे करो, और अंदर तक, और अंदर तक, और हल्का हल्का एकदम हल्का हल्का ऊपर लेके जाओ, ऐसे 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 ऐसे। रुको रुको रुको, सबसे अच्छी बात ना मैं करूँगी। तुमको यही तो चैलेंज है फ्रेंड्स, यही चैलेंज होती है। तुम मुझे करेगी, मैं तुझे करूँगी, बस। चलो रेडी फ्रेंड्स, इसको हो गया नहीं अभी नहीं हुआ है। नो ढंग से नहीं हुआ है। नहीं वापस से अच्छा ठीक है होगा। ठीक है अब देखते हैं। ये वाला ठीक है। इंजरी से भरा सारा नाक का गंदा बाहर निकल के आए। टॉवल नीचे कर। गुदगुदी क्यों कर रहे हो? ज्यादा अंदर घुसा दोगे खून निकल के ही आएगा क्या? मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का। तुम्हारा नाक में गंदा है। क्या हुआ? बिल्कुल नहीं, क्या नहीं हुआ। मेरे आँख से आंसू तो जरूर आ गया। नोज ब्लोइंग हो रहा है क्या? देखे गाइस फ्रेंड्स, इसके आंखों में देखिए आंसू आ गए। अच्छा हमको सिखा रिया है। मम्मी क्या कर रही? यहाँ से आँख तक लेकर जाएगी, आँख से बाहर निकलेगा। अरे मुझे लगा अब होगा। तो चलिए, ऐसे तो हुआ नहीं, अब फिर से मेरी बारी आ गई। तो तुम करोगी मेरे को? हाँ चलो इस साइड से करो, 2 चांस मिलेगा, एक इस साइड से करने का, एक उस साइड से करने का। सही। अरे आप पहले रेडी हो जाओ। नहीं, रेडी? आराम से करो, आराम से। रेडी? अरे मम्मी, अरे गुदगुदी तो करें हम ना, ये गुदगुदी करेंगे। मम्मी इस बिहार में करनी है। मेरे को लगता है मम्मी करेगी क्योंकि मम्मी अभी खींच रही है, वहाँ जाके क्या खा सकेगी। ये मैडम खाती आराम से। सीरियसली। नहीं रहा है, लेकिन यहाँ तक पहुँच गया। मम्मी आपने भी नाक में गंदा छी। नाक के ऊपर तक लेके जाएगी तो गंदा नहीं, पानी निकल रहा है। नहीं मम्मी मेरा कैसे कर रही थी? यहाँ से आँख से ऐसे प्रकट होगा, ऐसे निकलेगा। मम्मी ये वहाँ पे भी नहीं चलेगी, वहाँ से भी आगे चलती जाएगी। हालत खराब हो गई है मम्मी की। हम पागल के तरह, बंदर की तरह सड़ी हूँ। मम्मी स्मेल कर रही है। हाँ नहीं, जैसे लग रहा है ये नाक मेरा ठीक है, ये नाक से सर। हाँ चलो, मेरा लग रहा है ये नाक ठीक है, बस। तुम्हारा वाला कहाँ गया? मिक्सिंग हो गया। अरे नहीं, वो छोटू का है, वो आपका। ये किसका? मम्मी का। ये नहीं ये छोटू का है। छोटू का छोटा था। नहीं ये मेरा है, हम समझ गए। ये देखिए, ये निप का नोकी से ही समझ गए। अब इस साइड से उस साइड से किए थे, अब इस साइड से करने की बारी है। इस साइड से अब देखते हैं, छोटू को पक्का छींक आएगी तो आएगी, छींक जरूर आएगी। छींक के साथ साथ क्या आएगा वो तो देख ही सकते हैं आप लोग। चलो मैं गमछा पकड़ के रखी हूँ। ओके, किसी को नहीं दिखाना है गंदी चीजें किसी को नहीं दिखाते। गुदगुदी क्यों कर रहे हो? गुदगुदी होता है, स्टार्टिंग में तो गुदगुदी होता है ना।
नहीं हुआ फ्रेंड्स, बहुत अंदर तक लेके गई, इसको हुआ नहीं। वैसे इसका ये सुर चालू है, करके दिखा। दो, एक तो दो मुझे। देखो उसको छींक आ गया इसको, मुझे नहीं आया। एक राउंड में आ गया था, मुझे नहीं आया। मम्मी को 2 तो आया। हाँ मम्मी कितनी झूठी है। मुझे अभी तक आया नहीं है फ्रेंड्स। हाँ मम्मी फर्स्ट राउंड में आया था, सेकंड राउंड में आया था, सेकंड राउंड में भी नहीं आया है, फर्स्ट राउंड में भी नहीं आया था। मैं तो खुद चाहती हूँ कि छींक आए, लेकिन आ ही नहीं रहा है। नहीं आ रहा है मम्मी, आप छींक रहे हो। मम्मी झूठी मम्मी, वीडियो देखना फिर से, मम्मी बहुत छींकती हाँ, है। वो तो कमेंट में जरूर बताइएगा आप लोग कि मुझे आया था कि नहीं आया था। जैसे आप लोग हिचकी के पक्का पक्का रिप्लाई आएगा कि नहीं आया था। जैसे हिचकी के दीवाने हो, वैसे आजकल आप लोग खांसी के दीवाने हो जाएंगे। खांसी? मैम थोड़ा Not खांसी है। नहीं sneezing। खांसी की Sneezing। लाइव स्नीजिंग। अरे जल्दी बना के दो। ये भी ट्राई करेगी और आने रही थी नाक पे ऐसे ऐसे घुसाओ। छी इऊ इऊ। पहले हम लोग क्या करते थे बचपन में, ये जो है टॉवल इसका बना लेते थे, कोई भी पतला कोई सा ऐसा चीज जिसको बनाते थे। हाँ ये होता है। और उसके बाद इसका नहीं एकदम करना। नाक के अंदर तक घुसा जैसे फाड़ लेते हैं। रुकिए, अभी तो हुआ नहीं। मैं घुसाऊंगी। मैं अंदर तक लेकर जाओ मम्मी आँख खुला रखो मम्मी ठीक आएगा मम्मी ये हाथ से हटा लो मम्मी। जली ना, तेरी भी जली ना। तीन राउंड में तीन बार है। मम्मी 2 बार खांस दिया, अब तो हो गया, कंफर्म हो छींकना गया। होता है इसको, छींकना बोलते हैं स्नीजिंग। भगवान ने पूरा पानी हो गई। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। ये आवाज है ना, ये हटा देना। ये बोल दीजिए। छोटू का नहीं आया। छोटू फ्रेंड्स मेरा आ गया, इसको करना बहुत जरूरी है। इसका नहीं आया है। इसका आया है, उतना क्लियर करके नहीं आया है जितना मेरा क्लियर होके आया। 3 बार है ना, 3 बार छींका है मैंने। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। वैसे 3 बार छींकना ऐसा लग रहा है अभी भी मेरे नाक में कोई घुसा रहा है वो पेपर। जो बात है, नाक इससे ना खुल जाता है। जो भी हमारे नाक में मतलब जैसे नाक जाम रहता है ना, तो वो खोलने में मदद करता है ये छोटा सा। आप क्या मदद कर रहे हो कि नाक में नाक घुसा रहता है उसे खोलने में मदद करता है, क्या पकड़े हो? हाँ, जैसे तुम नाक नहीं साफ करती ना, तो इससे नाक साफ हो जाएगी। छींकेगी तो सब एक ही बार में निकल जाएगा। क्या देख रही है? टुकुर टुकुर। ये वीडियो मैंने एडिट करूंगी। ओके, मैं कर लूँगी। इसमें कुछ एडिटिंग करने की जरूरत नहीं। इधर तिरछी नज़र से क्या देख रही है? अरे इसका बन ही नहीं रहा, क्योंकि भगवान भी नहीं जानते कि मैं करूं। मैं नहीं करूंगी। करना तो पड़ेगा। नहीं करूंगी, बिल्कुल कैसे नहीं करेगी? बना के दूंगी तो नहीं करूंगी, नहीं करूंगी तो रोऊंगी, रोऊंगी तो चॉकलेट देना पड़ेगा, चॉकलेट दे दूंगी तो मैं खुश चुप रहो। वीडियो में सबसे ज्यादा स्नीजिंग मेरा ही सुनाई देगा। क्यों? देखिए फ्रेंड्स, ये फिर से एक तैयार किया है मैंने इसके लिए। मेरे तो नाक में अभी भी लग रहा है कि हाँ
ये होगा। दो नहीं, आप अकेले किया था उस अच्छा, टाइम। ठीक है ठीक है। मेरा भी होगा, मेरा था। ओके ओके ओके। हाथ हटा। सिर्फ ये सब दिखा दो। जोर से जोर से क्यों कर रहे हो? अंदर तक लेके जाओ। आप क्या चाहते हो, मैं ऐसे घुसा दूं? नहीं, हल्का हल्का लेके जाएगी तो खुद आ जाएगा ना, तो घुसाने की क्या जरूरत है। इतना बढ़िया मैं कर रही थी, मम्मी ने रोक दिया। मेरा नाक तो खुल गया है फ्रेंड्स। तो सबसे अच्छा छींक आपको किसका लगा? अभी फिर इसने छींका है। अरे मैं आधा ही सबसे अच्छा छींक किसका लगा आपको? स्नीजिंग चैलेंज सबसे अच्छा किसने किया है? आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ संगीता जी, आपके कहने पे मैंने स्नीजिंग जो है बना लिया है व्लॉग। मैंने आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा। क्या पता इससे और ये थोड़ा और अच्छा हो सकता है, मैंने अच्छा किया नहीं होगा तो ये भी बताइएगा कैसा लगा कि और क्या प्रोग्रेस करने की ज़रूरत है मुझे इस व्लॉग में, क्योंकि मुझे आता नहीं है। मैंने ये कभी, इसका क्या निकला नाक से। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इतना ही था। तो ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ ज़रूर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक इसको मैं थोड़ा सा सहला देती हूँ, बेचारी बहुत ये की है। तब तक पीछे देखो, पीछे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय।